अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई दोस्त खैर खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आपने देखा होगा कि मैंने छत के ऊपर काफ़ी सारे बकरियाँ बकरे रखे हुए थे जो मैंने अभी तक सेल कर दिए हैं। ठीक है, यहाँ पे आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले एक रेड और ब्लैक कलर का बकरा आप देख रहे होंगे वीडियो में, जो आपको अभी नज़र नहीं आ रहे। अभी आपको ये बकरी और वो सफ़ेद कलर वाली बड़ी बकरी और ये बकरा टैडी नस्ल का और दो छोटे यही नज़र आ रहे हैं। बाकी जानवर दोस्तों मैंने सेल कर दिए हैं, जिससे मुझे काफ़ी सारा मुनाफा हुआ है। काफ़ी सारे दोस्त यही कहते हैं कि बकरियों के काम से मुनाफा नहीं होता। दोस्तों ये एक सुन्नत रसूल भी है और साथ साथ में एक साइड बिज़नेस भी है। अगर आप किसी के पास नौकरी करते हैं शाम में या सुबह में 2 घंटे, शाम में 2 घंटे, सुबह में आप करते हैं, तो उससे बेहतर यही है कि दोस्तों आप अपना कोई साइड बिज़नेस कर लें। इससे आपको इंशाल्लाह मुनाफा होगा। लेकिन दोस्तों बात असल में यही है कि कोई बंदा ऐसे करते हैं कि बकरी ले ली या बकरा ले लिया, 10 दिन के बाद कहा जी मुझे मुनाफा हो, तो ऐसा तो नहीं ना होता दोस्तों। 1 साल या 6 माह या 7 माह इसकी खिदमत करनी पड़ती है, फिर ही जाके आपको कोई ना कोई फल हासिल होता है। दोस्तों ये जो मेरी बकरी है ये दूसरा सुआ अभी इसने सुआ हुआ है। ठीक है, ये 2 छोटे हैं जानवर, तो जो 2 मैंने सेल कर दिए हैं वो मैंने 96 यानी कि 96,000 के मैंने सेल किए हैं। तो 10-10 माह उनकी उम्र थी, 96,000 के वो मेरे सेल हुए हैं। तो इनके खर्चे की बात किया करें तो दोस्तों ये मेरे पास तकरीबन 6-7 थे, तो समझ लें मेरा सुबह और शाम का 400-500 रुपये इनका ख़र्चा था। अभी काफ़ी कम हो गया है, क्योंकि अभी तो रह ही मेरे पास 3 बड़ी बकरियां गई हैं। एक ये सिंध नस्ल की रह गई है, एक वो है। दोस्तों यही मशवरा मैं तो आपको देना चाहूँगा कि अगर आपने कोई साइड बिज़नेस किसी के साथ पार्टनर करनी है तो उससे काफ़ी बेहतर हद तक यही है कि आप अपने पास छोटा सा कोई कारोबार कर लें। अगर आपके पास छत है या जगह है या गांव में है या किधर शहर में भी हैं आप, तो यही एक छोटा सा बिज़नेस करें। ठीक है, 50-60 हज़ार की काफ़ी बेहतर बकरी मिल जाती है आज के दौर में भी। तो 2 बकरियां रख लें, इंशाल्लाह आपको उनसे काफ़ी सारा मुनाफा होगा। काफ़ी सारे दोस्तों ने रखी भी हुई थी, छोड़ भी दी हैं जी, ये फ़ायदा नहीं देती, ये जी खाती हैं बस जी, मुनाफा नहीं देती। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, ऐसी बात नहीं है। अगर आप रखेंगे इंशाल्लाह इनकी खिदमत करेंगे, 1 साल के बाद ही आपको कुछ ना कुछ मुनाफा देंगी। तो जिन्होंने छोड़ दी हैं वो अपनी राय का इजहार मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। अगर आप दोस्तों को मेरी वीडियो से फ़ायदा होता है तो दूसरों दोस्तों के साथ भी शेयर किया करें। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।